इसको गर्म करके हीट करके इसको चिमचे से करके उठाना है, ठीक है जी। क्योंकि ये कंपनी ने पूरा ही नीचे तक सोल्ड किया होता है। जैसे अभी देखो नहीं निकल रहा ना, पूरा का पूरा ही सोल्डर, इसको और ज़्यादा सोल्डर डाल के इसको पूरा सोल्डर से भर के नीचे अंदर तक इसको निकालना होता है। बाकी इसको अगर फिर भी ना निकले तो इसको कटर से पूरा काट के इसको निकाल देना है गर्म करके। हाँ देखो निकलने का कोई हल तो है नहीं है, तो तुम क्या दिमाग ही लगाओगे ना अपना, तो कटर से काट के निकालो, जैसे मर्जी निकालो, लेकिन ये निकल जाएगा। ठीक है जी, निकल गया इस प्रकार।